Hello everyone, how are you? I'm hoping that you guys are doing very well. Welcome to all of you in this chemistry lecture. In previous lecture, we learnt the second chemical properties of aldehyde and ketones. Pehla kaun sa tha? Nucleophilic addition reaction. Second one was reduction. In reduction, there were two reactions. First, reduction to alcohol of aldehyde and ketones by using what? Reducing agent like lithium aluminium hydride, sodium borohydride, or we can use also hydrogen in presence of nickel, platinum or palladium. Then second one kya tha? Iska second part kya tha? Reduction to hydrocarbon. In reduction to hydrocarbon, there were two methods. First, Clemmensen reduction, and second one was Olf-Kishner reduction, जो हमने पिछले लेक्चर में प्रीवियस लेक्चर में हमने पढ़ा. सो इन क्लेमेंसन रिडक्शन, अगेन आई एम गोइंग टू रिवाइज दोज टू नेम्ड रिएक्शन. इन क्लेमेंसन रिडक्शन वी यूज एल्डिहाइड और कीटोन, एंड देन वी यूज जिंक अमलगम इन HCl, जिंक अमलगम इन HCl, एंड वी गेट हाइड्रोकार्बन दैट इज CH2. And this is what? This is Clemmensen reduction. Clemmensen reduction. Clemmensen reduction. जिसमें आप क्या यूज कर रहे हो? Zinc amalgam in HCl. And second one, when you are using aldehyde or ketone, then in first step, you are using hydrazine, NH2, NH2. Or you can write N2H4. You can write NH2NH2 or N2H4, and in then second step you have to use KOH in ethylene glycol, or obviously thoda sa heating bhi karenge hum. So this is known as Wolf-Kishner reduction. Aur ye dono named reaction kya karte hain? In dono named reaction mein kya hota hai? Aldehyde or ketone. Either it is aldehyde or ketone, here also they form hydrocarbon. Hydrocarbon means alkanes, they form alkanes. Getting the point? Ye dono clear ho gaya tha aapko. To ye do named reaction aapne padhe the. Now we are going to, in this lecture, we are going to learn few more chemical properties. Oxidation, aur agar time hoga to fir aldol condensation bhi padh lenge. To oxidation se start karte hain. Third chemical properties. First kaun sa tha? Nucleophilic addition. न्यूक्लियोफिलिक एडिशन में आपने बहुत सारे एडिशन पढ़े थे. एडिशन ऑफ हाइड्रोजन साइनाइड, साइनोहाइड्रिन, सोडियम बाइसल्फाइड, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, अल्कोहल्स, अमोनिया एंड इट्स डेरिवेटिव, जिसमें आपने बहुत सारे ऑक्साइन, इमाइन, ऐसे हाइड्रोजोन, ये सब बनाया था. फिर सेकेंड कौन सा था? रिडक्शन. रिडक्शन में भी कितने मेथड हो गए? अगर मेथड देखेंगे तो 3 मेथड हो गए, जिसको हमने दो पार्ट में डिवाइड किया था. पहला कौन सा था? रिडक्शन टू अल्कोहल्स एंड रिडक्शन टू हाइड्रोकार्बन. अल्कोहल के लिए अलग रिएजेंट है अल्कोहल बनाने के लिए फ्रॉम एल्डिहाइड एंड कीटोन्स, और हाइड्रोकार्बन बनाने के लिए आपने दो नेम्ड रिएक्शन पढ़ लिए. कौन सा? क्लेमेंसन एंड Olf-Kishner. नेक्स्ट थर्ड, दिस इज द थर्ड केमिकल प्रॉपर्टीज. केमिकल प्रॉपर्टीज का थर्ड पार्ट है केमिकल प्रॉपर्टीज. ये कंटिन्यू चल रहा है लेक्चर, एंड देन थर्ड दैट इज ऑक्सीडेशन. थर्ड इज ऑक्सीडेशन. सो रिडक्शन के लिए क्या चाहिए रहता है? रिड्यूसिंग एजेंट. सो ऑक्सीडेशन के लिए क्या चाहिए? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट. सो यू हैव एन एल्डिहाइड एंड यू आर एडिंग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट इन दैट एल्डिहाइड. सो वॉट विल हैपन? एल्डिहाइड गेट्स कन्वर्टेड इन टू कार्बोक्सिलिक एसिड. यू हैव एन एल्डिहाइड RCHO, एंड दिस एल्डिहाइड रिएक्ट्स विथ ऑक्सीडाइजिंग एजेंट. Oxidizing agent, and it forms RCOOH. This is what? Carboxylic acid. This is aldehyde. So when you have an aldehyde, when it reacts with oxidizing agent, then it forms carboxylic acid. कौन कौन से ऑक्सीडाइजिंग एजेंट यूज करेंगे? फर्स्ट, इसमें हम फर्स्ट पढ़ने जा रहे हैं,
कि व्हेन एल्डिहाइड RCHO रिएक्ट्स विथ KMnO4 और K2Cr2O7 इन H2SO4 और डाइल्यूट HNO3। यू कैन यूज KMnO4 और यू कैन यूज K2Cr2O7 इन H2SO4 और दैट इज नोन एज एसिडिफाइड K2Cr2O7 या पोटेशियम डाइक्रोमेट। दिस इज वॉट डाइल्यूट HNO3। सो KMnO4, वॉट इज KMnO4? दिस इज पोटेशियम पर मैंगनेट, पोटेशियम पर मैंगनेट। K2Cr2O7 इज वॉट? दिस इज पोटेशियम, दिस इज पोटेशियम डाइक्रोमेट, पोटेशियम डाइक्रोमेट। डाइल्यूट HNO3 आपको पता है। तो इन तीनों में से कोई भी एक यूज करके आप इसको किस में कन्वर्ट कर सकते हो? COOH में, कार्बोक्सिलिक एसिड में, कार्बोक्सिलिक एसिड। गेटिंग द पॉइंट? सो एल्डिहाइड्स कैन बी, जो आपकी टोन लेने वाले हैं, सो एल्डिहाइड्स को हम इजिली कन्वर्ट कर सकते हैं किस में बेटा? कार्बोक्सिलिक एसिड में। क्यों, ऐसा क्यों है? क्योंकि जो आपका एल्डिहाइड है उसमें क्या बेटा? RC डबल बॉन्ड OH, तो मुझे ये बॉन्ड ब्रेक करना है, CH बॉन्ड ब्रेक करना है, तो ये इजी है ब्रेक करना, तो इजिली ये कन्वर्ट हो जाता है किसमें? कार्बोक्सिलिक एसिड में। बट कीटोन्स जो हैं उनके लिए और टेम्परेचर अप्लाई करना पड़ता है, मतलब ये तो यूज करेंगे ही, साथ में टेम्परेचर भी देना पड़ता है, विग्रेस कंडीशन अप्लाई करना पड़ता है, तब उनका ऑक्सीडेशन होता है। क्यों? क्योंकि कीटोन में क्या होता है, ये कीटोन है, मान लो आपके पास ये कीटोन है CH3 C डबल बॉन्ड OCH3, तो यहाँ पे आपको कार्बन कार्बन बॉन्ड ब्रेक करना है, तो कार्बन कार्बन बॉन्ड क्या होगा? स्ट्रांग होगा एज कम्पेयर टू वॉट? आपके पास CC बॉन्ड है, आपके पास CH बॉन्ड है, तो कौन ज़्यादा स्ट्रांग होगा? ये, क्योंकि भाई ये दोनों एक जैसे हैं ना, तो इनके में ओवरलैपिंग अच्छी होगी, तो बॉन्ड स्ट्रांग होगा। यहाँ पे ओवरलैपिंग, इससे ओवरलैपिंग यहाँ पे थोड़ी सी कम होगी, सो CC बॉन्ड इज स्ट्रांगर देन CH बॉन्ड, ठीक है। इसलिए जो आपका कीटोन है उसका जो ऑक्सीडेशन होगा वो विग्रेस कंडीशन में होगा, बट होगा, आप कर सकते हो उसको भी कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट कर सकते हो। सो कीटोन के लिए क्या करेंगे बेटा? कीटोन के लिए क्या करने वाले हम लोग? सो इन केस ऑफ कीटोन, व्हेन यू हैव RCH2 C डबल बॉन्ड O एंड CH3, ये कीटोन आपके पास है, एंड यू आर डूइंग ऑक्सीडेशन विग्रेस कंडीशन, मीन्स इसमें से कोई भी यूज करेंगे KMnO4 K2Cr2O7 डाइल्यूट और विग्रेस कंडीशन का मतलब और ड्रेस्टिक कंडीशन अप्लाई करेंगे, टेम्परेचर हाई अप्लाई करेंगे। सो क्या होगा बेटा? अब इसमें देखो जरा, इसमें नंबर ऑफ प्रोडक्ट फॉर्म होंगे। पहला क्या, अब यहां से ये बॉन्ड ब्रेक हो सकता है, ये बॉन्ड ब्रेक होगा तो क्या मिलेगा मुझे? RCH2 C डबल बॉन्ड OOH, और यहां पे देखो प्लस HCOOH, ठीक है। कंफ्यूजन ना होने पाए तो मैं क्या करता हूं, यहां पे भी लिख देता हूं CH2 एंड क्या CH3 लो, तो फिर क्या मिलेगा? वही बॉन्ड ब्रेक किया तो यहां पे क्या मिलेगा मुझे? CH3 COOH प्लस, ये कंटिन्यू प्लस, यहां से मैंने ब्रेक किया, ये यहां से भी ब्रेक हो सकता है, यहां से ब्रेक होगा तो फिर क्या मिलेगा बेटा आपको? RCOOH प्लस CH3 CH2 COOH, सो यू गेट नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स, यू गेट 4 प्रोडक्ट्स, 1 2 3 4, क्योंकि इसके पास इधर दो अलग अलग टाइप के हैं। समझ में आया? फिर से देखो आप, यू हैव दिस कंपाउंड लाइक दिस CH3 CH2 C डबल बॉन्ड O CH2, यहाँ पे R ले लिया, यही लिखा है मैंने फिर से। तो अगर आप इसका, इस कीटोन का ऑक्सीडेशन करोगे आप इन विग्रेस कंडीशन ऑक्सीडेशन, सो व्हाट विल हैपन बेटा? ये बॉन्ड यहाँ से भी ब्रेक हो सकता है और यहाँ से भी ब्रेक हो सकता है। तो देखो आप जरा, इसको 1 कर लेते हैं, इसको 2, इसको 3, हाँ ठीक है 1 2 3, केवल आपको मैं नेमिंग नहीं कर रहा हूँ, IUPAC नेम नहीं बता रहा हूँ, ये 3 कर लिया, इसको कार्बन की केवल नंबरिंग कर रहे हैं, यहाँ पे इसको 5 कर लिया। तो ये 3 और 4, जो 3 और 4 के बीच का बॉन्ड है ये भी ब्रेक हो सकता है, और 2 एंड 3 कार्बन के बीच का बॉन्ड भी ब्रेक हो सकता है, ठीक है। तो आप देखो जरा, अगर आपने 2 और 3 से फ्रॉम C2 एंड C3
अगर ये वाला C2 कार्बन और C3 कार्बन के बीच का बॉन्ड ब्रेक हुआ तो फिर क्या मिलेगा आपको, CH3COOH। C2 और C3 ब्रेक हुआ है, प्लस और क्या मिलेगा बेटा आपको, क्या मिलेगा आपको, RCH2COOH, RCH2C, समझ में आया, C2 और C3 ब्रेक किया है तो RCH2COH। फ्रॉम C3 और C4 से भी मिलेगा एट द सेम टाइम, ये वाला भी बॉन्ड ब्रेक हो सकता है, ठीक है। कुछ मॉलिक्यूल यहां से ब्रेक होंगे और कुछ मॉलिक्यूल का यहां से ब्रेक होगा बॉन्ड, समझ में आया। अगर मेरे पास 100 मॉलिक्यूल होंगे तो कुछ मॉलिक्यूल का C2 C3 ब्रेक होगा और रिमेनिंग मॉलिक्यूल का C4 एंड C3 ब्रेक होगा, तो C2 C3 से ये दोनों प्रोडक्ट मिलेंगे और C3 और C4 साथ में ब्रेक होगा तो फिर से प्लस फिर ये दो प्रोडक्ट और मिलेंगे। कौन सा ब्रेक कर रहा हूं मैं, C3 C4 ब्रेक कर लो बेटा, सो वी गेट CH3 CH2 COOH एंड प्लस RCH2 RCOOH, यहां से ब्रेक किया है तो RCOOH और ये पूरा एक साथ हो गया क्योंकि C3 और C4, क्लियर टू ऑल ऑफ यू। यहां पे देख लो ये दोनों सेम ही है, बात समझ में आई, एक बार फिर से देख लेना, अगर नहीं समझ में आया तो आप पूछ सकते हो। सो इन ऑक्सीडेशन में मैंने फर्स्ट बताया कि एल्डिहाइड ऑन ऑक्सीडेशन फॉर्म्स कार्बोक्सिलिक एसिड, फॉर दिस वी यूज केमेनोफोर और K2Cr2O7 और डायलूट HNO3, दीज आर स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग, दीज आर स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स। फॉर कीटोन, दिस इज कीटोन, फॉर कीटोन वी यूज और वी अप्लाई विग्रेस कंडीशन, ऑक्सीडेशन करते हैं बट कंडीशन, ड्रास्टिक कंडीशन अप्लाई करते हैं तो जो बॉन्ड है वो डिफरेंट प्लेसेस से ब्रेक होता है। कहाँ से ब्रेक होता है मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, एक बार आप पॉज करके फिर से उसको समझ लेना, ट्राई कर लेना, फिर मुझे बताना कि दिस इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू और नॉट, ओके ठीक है। इसको मैं रब करता हूँ, नेक्स्ट ऑक्सीडेशन में सेकेंड वन, दिस वॉज फर्स्ट वन, ये फर्स्ट वन था, अभी सेकेंड वन, सेकेंड वी हैव फ्यू मोर रिएजेंट्स विच आर यूज टू कन्वर्ट एन एल्डिहाइड इंटू कार्बोक्सिलिक एसिड। एल्डिहाइड के लिए फर्स्ट वन इज वॉट, टॉलेंस रिएजेंट, तो ये बेटा जो टॉलेंस रिएजेंट है, दिस इज यूज टू डिस्टिंग्विश एन एल्डिहाइड फ्रॉम कीटोन, बिकॉज टॉलेंस रिएजेंट जो है वो एल्डिहाइड के साथ ही रिएक्शन करता है। सो टॉलेंस रिएजेंट इट इज यूज्ड, यहां पे लिख देता हूं मैं पॉइंट वाइज, इट इज यूज्ड टू डिस्टिंग्विश distinguish an aldehyde from ketone। देख लो आप क्या करते हैं, हम इसको यूज करते हैं किसी एल्डिहाइड को कीटोन से डिफ्रेंशिएट करने के लिए, हम यूज करते हैं किसको यूज करते हैं बेटा, टॉलेंस रिएजेंट। सेकेंड पॉइंट क्या है, इट इज अ माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। ये एक माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, जैसे मैंने लिखा था ना अभी, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। सो K2Cr2O7, KMnO4 और डायलूट HNO3, दे आर स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, बट दिस टॉलेंस रिएजेंट इज अ माइल्ड, मतलब ये थोड़ा सा वीक है एज कंपेयर टू KMnO4 और K2Cr2O7। एंड वॉट इज टॉलेंस रिएजेंट, अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट, अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट इज टॉलेंस रिएजेंट। तो इसका फॉर्मूला क्या होगा बेटा, फॉर्मूला हम ऐसे यूज करते हैं, दैट इज Ag
NH3 twice NO3, AgNH3 twice NO3, और हम ऐसे भी लिख सकते हैं AgNH3 twice plus. तो ये दोनों फॉर्म में यूज करते हैं. दिस इज अमोनिकल सिल्वर, अमोनिकल देखो यहां पे है ना, अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट. ये कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री है, हम एक चैप्टर होगा कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री करके उसमें इसको पढ़ लेंगे. बट अभी आपको केवल फॉर्मूला याद रखने का, AgNH3 twice NO3 इज अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट विच इज ऑल्सो नोन एज टॉलेंस रिएजेंट. इट इज अ माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट. इट इज यूज टू डिस्टिंग्विश एन एल्डिहाइड फ्रॉम अ कीटोन, फ्रॉम अ कीटोन. यहां तक क्लियर हो गया बेटा? नेक्स्ट, नाउ आई एम गोइंग टू अप्लाई दिस रिएजेंट ऑन एन एल्डिहाइड, ऑन एन एल्डिहाइड. सो यू हैव एन एल्डिहाइड RCHO. दिस रिएक्ट्स विथ अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट दैट इज टॉलेंस रिएजेंट. दिस इज टॉलेंस रिएजेंट, टॉलेंस रिएजेंट प्लस यहां पे इन बेसिक मीडियम. कौन से मीडियम यूज कर रहे हैं? बेसिक मीडियम में, अल्कलाइन मीडियम में. तो फिर क्या होगा बेटा, यहां पे देख लो, फिर क्या होगा, नेक्स्ट क्या होगा, यू गेट दिस सॉल्ट ऑफ, या यू गेट दिस कार्बोक्सिलिक एसिड. बट कार्बोक्सिलिक एसिड ना मिलकर क्या मिलता है आपको? सॉल्ट ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड, सॉल्ट ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड बेसिक मीडियम में है. प्लस यू गेट ब्राइट, ब्राइट सिल्वर मिरर. ये सिल्वर मिरर है, प्रेसिपिटेट होता है ये प्रेसिपिटेट होता है. ओके, तो ये आपका हो गया कार्बोक्सिलेट आयन, कार्बोक्सिलेट आयन. अब इसमें थोड़ा सा अगर आप एसिड ऐड करोगे तो ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा? RCOH, कार्बोक्सिलिक एसिड में. सो जो आपका एल्डिहाइड है वो टॉलेंस रिएजेंट के प्रेजेंट में किस में कन्वर्ट होता है? कार्बोक्सिलेट आयन में, या फिर वो कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है. प्लस आपको क्या मिलता है? एजी. ये जो नीचे आया है ये एजी, ये प्रेसिपिटेट है. ये प्रूफ करता है कि देर इज एन एल्डिहाइड. टॉलेंस रिएजेंट इज वॉट? दैट इज एजी, सिल्वर अमोनिकल नाइट्रेट दैट रिएक्ट विथ एन एल्डिहाइड. दैट कैन रिएक्ट ओनली विथ एन एल्डिहाइड. कीटोन के साथ रिएक्शन नहीं हो सकता. और जो ये सिल्वर मिरर फॉर्म होता है, जब आप टेस्ट ट्यूब में इसको लोगे तो उसके ऊपर एक सिल्वर मिरर, एक मिरर सिल्वर कलर का जो होगा, एक लेयर टाइप की आ जाएगी. वो कन्फर्म करता है कि एल्डिहाइड प्रेजेंट है. एंड दिस डज नॉट रिएक्ट विथ वॉट? कीटोन. तो आपने डिस्टिंग्विश कर दिया. हाँ, इनकेस अगर मुझे इसको बैलेंस करना है, इफ यू वॉन्ट टू बैलेंस दिस रिएक्शन, देन वॉट यू हैव टू डू, यू हैव टू एड हियर थ्री. सो थ्री हाइड्रोजन प्लस वन हाइड्रोजन हियर, सो वी गेट टू एच टू ओ प्लस फोर एन एच थ्री. क्यों 4NH3? देखो, 2 तो यहां पे NH3, और बैलेंस करने के लिए 2 और यूज कर लेते हैं. ठीक है, तो बैलेंस कर लेंगे तो कितना होगा? 4NH3, और ये कितना हो जाएगा? 2Ag. अब ऑक्सीजन काउंट कर लेते हैं. ऑक्सीजन कितना है इधर? यहां पे 3 प्लस, यहां पे कितना है? 1, 4. और यहां पे देखो 2 प्लस 2, 4. बैलेंस हो गया. बस बैलेंसिंग आपको बताया मैंने. अगर आपको नहीं भी आता तो भी कोई बात नहीं है, बट आ जाना चाहिए भाई. 2Ag प्रेसिपिटेट हुआ, ये कंफर्म करता है. ठीक है, ये टॉलेंस रिएजेंट का था. टॉलेंस रिएजेंट इज व्हाट? टॉलेंस रिएजेंट इज अ माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट. इट इज यूज्ड टू डिस्टिंग्विश एन एल्डिहाइड फ्रॉम, वो सब मैंने लिखा था, आपने उसको लिख लिया होगा मुझे यकीन है. और इसके बाद फिर कौन सा पढ़ेंगे हम लोग? थर्ड वन, ऑक्सीडेशन में थर्ड एग्जाम्पल. फर्स्ट था टॉलेंस ऑक्सीडेशन में, फर्स्ट कौन सा था? हाँ, K2Cr2. ये सेकेंड हो गया. थर्ड कर लेते हैं. थर्ड इज फेलिंग सॉल्यूशन. फर्स्ट वाला कौन सा था जिसमें आपने K2Cr2O7 KMnO4? सेकेंड इज टॉलेंस रिएजेंट, एंड थर्ड फेलिंग सॉल्यूशन. सो टॉलेंस रिएजेंट एंड फेलिंग सॉल्यूशंस आर यूज्ड टू डिस्टिंग्विश एन एल्डिहाइड फ्रॉम कीटोन. बट फेलिंग सॉल्यूशन थोड़ा सा और अच्छा है, इंपॉर्टेंट है. कैसे? देखो, फेलिंग सॉल्यूशन कंटेन्स टू सॉल्यूशंस. इट इज मेड अप ऑफ टू सॉल्यूशंस. That is failing solution 1, failing solution A,
and failing solution B. Failing solution A and failing solution B. Failing solution A is what? That is aqueous copper sulfate. And failing solution B is what? This is sodium potassium tartrate. Sodium potassium tartrate. What is tartrate? That is tartaric acid, like carboxylate ion. Carboxylic acid se kya banta? Carboxylate. So from acetic acid se kya banta? Acetate. In the same way, from tartaric acid we get tartrate. So iska ek aapko kya bolte hain, iska structure bata dun aapko. So what is tartaric acid? COOH and then COOH and COOH. What is this? This is tartaric acid. You are removing this hydrogen with the help of Na plus, O minus, and again from here also you are removing H plus and putting K plus, O minus. So this is what? Sodium potassium tartrate. Ye dono solution ko hum mix karte hain and we get what? Failing solution. So what happens? This failing solution, when reacts with an aldehyde, तो आपको केवल यही लिखना है. क्या लिखना है बेटा? ओनली यू हैव टू यूज CU प्लस टू. आपको ये पूरा नहीं लिखना है, बस आपको आना चाहिए भाई कॉपर सल्फेट में CU प्लस टू कहां से मिलेगा? यहां से CU प्लस टू. सो दिस एल्डिहाइड रिएक्ट विथ कॉपर प्लस टू इन एल्कलाइन मीडियम एंड देन वी गेट कार्बोक्सिलेट आयन COO माइनस एंड प्लस रेड ब्राउन प्रेसिपिटेट ऑफ CU2O cuprous oxide. This is cuprous oxide, red brown PPT form होता है, precipitate मिलता है bottom पे, जो आपका test tube होगा उसके bottom में क्या मिलेगा मुझे? Red brown PPT which confirms there is an aldehyde. And then we get what? Plus, अगर मुझे balance करना होगा तो यहाँ पर क्या लिख दूंगा बेटा? H2O. So this, the formation of this cuprous oxide. Why this is cuprous? Cu plus 2. रेडॉक्स में पढ़ाया था ना, CU प्लस का मतलब क्यूप्रस, CU प्लस टू का मतलब क्यूप्रिक. सो दिस इज रेड ब्राउन पीपीटी ऑफ क्यूप्रस ऑक्साइड. सो दिस फॉर्मेशन ऑफ रेड ब्राउन पीपीटी कन्फर्म्स द प्रेजेंस ऑफ वॉट? एन एल्डिहाइड. गेटिंग द पॉइंट? क्लियर हो गया. अब इसको बैलेंस करना है तो बेटा यहां पे कितना कर लेंगे? फाइव. देखो, फाइव हाइड्रोजन प्लस वन, देन वी गेट थ्री एच टू ओ. कितना यहां पे कॉपर दिख रहा है? टू. सो मल्टीप्लाई विथ टू, बाकी हो गया बैलेंस. क्लियर? इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? दिस इज ऑल्सो यूज टू डिस्टिंग्विश एन एल्डिहाइड फ्रॉम कीटोन. सेकेंड पॉइंट क्या बेटा इसमें? दिस डज नॉट रिएक्ट विथ एरोमेटिक एल्डिहाइड. मीन्स बेंजल्डिहाइड. इफ यू आर हैविंग बेंजल्डिहाइड and you are adding failing solution in this benzaldehyde, failing solution add कर रहे हो, किसमें बेटा? Benzaldehyde में. So no PPT, no reaction, कोई PPT form नहीं होगा. So again you can use this reagent to distinguish an aldehyde from aromatic aldehyde. मतलब आप benzaldehyde को acetaldehyde से क्या कर सकते हो? Separate कर सकते हो. By using what? Failing solution. Okay? क्लियर हो गया? कितने पढ़ लिए हम लोग ऑक्सीडेशन में? थ्री. पहला कौन सा? वी कैन कन्वर्ट एन एल्डिहाइड इनटू कार्बोक्सिलिक एसिड बाय यूजिंग व्हाट? K2Cr2O7, KMnO4 और डाइल्यूट HNO3. दूसरा, वी कैन यूज दिस टॉलेंस रिएजेंट और फैलिंग सॉल्यूशन टू डिस्टिंग्विश एन एल्डिहाइड फ्रॉम कीटोन. एंड वी कैन यूज दिस फैलिंग सॉल्यूशन डिस्टिंग्विश एसिटाल्डिहाइड फ्रॉम बेंजल्डिहाइड. सो बहुत इंपॉर्टेंट है, एक बार आप देख लो. फैलिंग सॉल्यूशन इज मेड अप ऑफ टू सॉल्यूशंस. फैलिंग सॉल्यूशन ए
That is copper, aqueous copper sulfate, failing solution B, which is sodium potassium tartrate, and this is the formula of potassium sodium potassium tartrate. और कैसे ये रिएक्शन होता है आप देख सकते हो, रेड ब्राउन प्रीपीटी फॉर्म होता है. गेटिंग द पॉइंट? ठीक है, लिख लो आप इसको फटाफट. ओके बेटा, रब कर रहा हूं. ओके, सो ऑक्सीडेशन में बेटा ये क्या था? ये थर्ड था, ऑक्सीडेशन में थर्ड. नाउ फोर्थ वन, ऑक्सीडेशन में फोर्थ वन. हम क्या पढ़ रहे हैं? केमिकल प्रॉपर्टीज. पहला कौन सा था? न्यूक्लियोफिलिक एडिशन. दूसरा कौन सा था? रिडक्शन. तीसरा कौन सा पढ़ रहे हैं? ऑक्सीडेशन. ऑक्सीडेशन में भी कितना हो गया? थ्री हो गया, K2Cr2O7 का, फिर टॉलेंस रिएजेंट, एंड देन क्या? फेलिंग सॉल्यूशन. अभी ऑक्सीडेशन का ये फोर्थ पार्ट है, ऑक्सीडेशन में ये फोर्थ पार्ट है, ऑक्सीडेशन का फोर्थ पार्ट. क्या? दैट इज रिएक्शन विथ मिथाइल कीटोन्स. और यू कैन यूज बहुत ही पॉपुलर नेम है आइडोफॉर्म रिएक्शन. कैसा रिएक्शन है बेटा? आइडोफॉर्म रिएक्शन. वेरी इंपॉर्टेंट. एक बार एक डिस्कशन आपसे हो चुका है इस पर, बट एक बार और हो जाता है. आइडोफॉर्म रिएक्शन. सो इफ यू हैव कीटोन, जस्ट लुक एट द बोर्ड. अभी तुम लोग हो नहीं, बट फिर भी बोलना पड़ता है, क्या करें अभी. सो ये कीटोन अपने पास है, ये कीटोन है ना, ये दिख रहा है आपको, CH3C डबल बॉन्ड O. ओके बेटा, CH3C डबल बॉन्ड O. सो वी आर एडिंग NaOH प्लस I2. वी आर एडिंग आयोडीन इन प्रेजेंस ऑफ वॉट? NaOH. देन वी गेट दिस कंपाउंड R C डबल बॉन्ड O O- एंड प्लस CHI3, एंड दिस इज नोन एज इसलिए हंस रहा था क्योंकि एक बार पढ़ाया था, और फिर तुम लोग जब क्लास में होते थे तब तक दो बार मैं बोल चुका होता कि पढ़ा चुका हूँ, तुम लोगों को पढ़ा चुका हूँ. हाँ चलो ठीक है, ये तो आइडोफॉर्म है. ये क्या है? आइडोफॉर्म. ये क्या है मेरे पास? कीटोन. व्हेन वी हैव अ कीटोन एंड दैट कीटोन इज कंटेनिंग व्हाट? मिथाइल ग्रुप ऑन वन साइड, दैट मे बी लेफ्ट और राइट, वो डिपेंड करता है कि आपके ऊपर. और ये CH3 जो है दैट शुड बी डायरेक्टली बॉन्डेड विद दिस कार्बोनाइल कार्बन. फिर से, यू हैव अ कीटोन and there is a methyl group which is directly bonded to the carbonyl carbon, then it reacts with iodine in presence of NaOH and forms what? Iodoform. And it is used to find out kya? Methyl ketones. Ye jo iodoform test bhi hai, iodoform reaction bhi hai, this reagent is used to find out there is a presence of methyl ketone or not. Methyl ketone or not. इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो बेटा. सो फिर से, कीटोन है ठीक है, आइडोफॉर्म टेस्ट देगा कि नहीं देगा? ये भी कभी कभी ये भी क्वेश्चन होता है कि अगर आपके पास कीटोन है वो आइडोफॉर्म टेस्ट देगा या क्लोरोफॉर्म टेस्ट देगा कि नहीं देगा. जनरली आइडोफॉर्म ही रहता है. आइडोफॉर्म टेस्ट देगा कि नहीं देगा, तो हम क्या करते हैं? अगर कीटोन में ऐसा कॉन्फिगरेशन है, ये प्रेजेंट है CH3C डबल बॉन्ड O, इधर कुछ भी रहने दो, और अगर आप ये ऐड करोगे व्हाट? आयोडीन इन प्रेजेंस ऑफ NaOH और सोडियम हाइपोहैलाइड आयोडाइड. दिस इज नोन एज सोडियम हाइपो आयोडाइड. ठीक है, तो क्या होगा फिर यहां पे? ये जो ये वाला पार्ट है, ये दिख रहा CH3, ये CH3, ये CH3, ये पूरा नहीं, ये CH3 किस में चला गया? CHI3 में. और ये किस में चला गया? RCOO- में. इसका जनरल रिएक्शन लिख दूं मैं. अगर यहां पे मैं क्या डाल दूं? X. और यहां पे क्या लिख दूं? X2. तो नेम क्या हो जाएगा इसका? हैलोफॉर्म रिएक्शन. चलो अलग से लिख देता हूं, एक फिर से लिख देता हूं आपके लिए, दो बार नहीं करता हूं नहीं तो कंफ्यूजन होगा. मैं फिर से रिएक्शन लिखता हूं यहां पे. यू हैव अ कीटोन
and that ketone is containing CH3 which is directly bonded to this carbonyl carbon, then this reacts with NaOX, or you can add like this NaOH plus X2. This is known as, last mein likh dete hain, we get C double bond O, O minus and plus CHX3. This is known as haloform. अगर आपने वहां पे आयोडीन ले लिया तो आयोडोफॉर्म, क्लोरीन है तो क्लोरोफॉर्म. दिस इज नोन एज हैलोफॉर्म रिएक्शन. दिस इज नोन एज हैलोफॉर्म रिएक्शन. हैलोफॉर्म रिएक्शन, आयोडीन लोगे तो क्या बनेगा? आयोडोफॉर्म रिएक्शन. समझ में कुछ आ रहा है? कीटोन है मेरे पास, वो पूछेंगे कि कौन सा आयोडोफॉर्म रिएक्शन देगा, कौन सा आयोडोफॉर्म टेस्ट देगा, कौन आपको दिया रहेगा कंपाउंड, और उस कंपाउंड में उन्होंने ऐसे लिख दिया. देखो बेटा ऐसे लिखा है CH3 C डबल बॉन्ड O CH3, और दूसरा आपको लिखा है उन्होंने CH3 C डबल बॉन्ड O CH2 CH2. इधर भी उन्होंने लिख दिया क्या? CH3 एंड CH2. देखो जरा, ये भी कीटोन है और ये भी कीटोन है. वो क्या पूछ रहे हैं? कौन सा आइडोफॉर्म टेस्ट देगा? तो आपको क्या पहचानना? मुझे वो कीटोन ढूंढने का है. देखो ये देखो, ये जिसमें एक साइड में, कम से कम एक साइड में क्या होना चाहिए? CH3 C डबल बॉन्ड O से डायरेक्टली अटैच होना चाहिए. अटैच होगा तभी होगा. अगर दोनों साइड में, यहां पे भी देखो, यहां पे CH3 कर दूं, ये CH3 CH2, बट किसी भी साइड में मिथाइल नहीं है. सो दिस इज नॉट गोइंग टू गिव वॉट? आइडोफॉर्म टेस्ट. बट दिस वन, फर्स्ट वन इज गोइंग टू गिव वॉट? आइडोफॉर्म टेस्ट. कैसे पहचानोगे? आइडोफॉर्म टेस्ट कौन देगा? फिर से मैं बता दूं, कीटोन, इन कीटोन देयर शुड बी अ मिथाइल विच मस्ट बी डायरेक्टली बॉन्डेड टू वॉट? कार्बोनाइल कार्बन. और ये याद कर लो सर, बेटा एक साइड में तो ऐसा रहना ही चाहिए. एक साइड में ऐसा होगा तो कौन सा टेस्ट देगा? आइडोफॉर्म टेस्ट. क्लियर टू ऑल ऑफ यू? पक्का पक्का बेटा, रब करता हूं. ठीक है, तो आप इसको रिवाइज कर लेना. फेलिंग सॉल्यूशन, टॉलेंस रिएजेंट और ये मिथाइल कीटोन. ओके, थैंक्स अ लॉट.